चीज़ तो आई थिंक सबको पसंद होती है एंड पिज़्ज़ा भी सबको पसंद होता है। बाहर से मंगवा के खाओ या घर में बनाओ, सेम ही बात होती है ना। तो अब घर में बनाएँगे एंड आपको बताऊँगी कि कैसे बनाया था। एंड ये हमने बेस भी घर पे बनाया था आज पहली बार, तो इसलिए थोड़ा यू नो इसके लिए हमने सबसे पहले बेकिंग सोडा एंड बेकिंग पाउडर लिया है। बेकिंग सोडा हाफ़ लिया है बेकिंग पाउडर से, हाफ़ चम्मच बेकिंग सोडा लिया है, 2 फुल चम्मच हमने बेकिंग पाउडर लिया है। उसके बाद थोड़ी-सी नमक डाल दिया हमने इसमें, 3-4 आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। उसके बाद थोड़ी-सी हमने चीनी डाली है एंड हम पे यीस्ट नहीं था, इसके लिए हमने इसमें दही यूज़ करी है। एंड हमको पानी भी नहीं डालना है, दही ही यूज़ करनी है, ठीक है? यीस्ट अगर तुम्हारे पास नहीं है तो उसके लिए, अगर तुम्हारे पास यीस्ट है तो तुम दही इग्नोर कर सकते हो। उसके बाद हमने इसमें थोड़ा तेल डाला था।